तोता को गांव के लोग बहुत मारते थे। ये तोता माँ प्रेग्नेंट थी। गांव में उसे कोई जगह नहीं मिलती है तो तोता माँ जंगल चली जाती है। तोता माँ जैसे ही जंगल पहुंचती है तो एनाकोंडा सांप तोता माँ पर हमला कर देता है। अचानक दादी आती है और सांप को मारकर भगा देती है। दादी तोता को अपने घर ले जाती है, तोता के लिए घोंसला बनाती है। तोता उसी में अंडे देती है। कुछ दिन में तोता के बच्चे निकलते हैं, लेकिन तोता माँ रोती है क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।